हमारा बिरयानी का मसाला रेडी हो रहा था, इसमें मैंने चिकन को फ्रूटर लगाया, फिर मैंने इसमें चिकन डाल दी। अभी हमारी बच जाएगी चिकन इसमें क्या था? इसमें अभी क्या? इसमें गरम मसाला डाला है, नमक डाला है और इसमें डाला है ऑयल, चावलों का पानी है। देंगे गरम मसाला इसमें जरूरी होता है, इसमें डाल? हाँ बहुत जरूरी है पानी में जी। तो ये मसाले में भी डालना होता है? हाँ, तो बिरयानी मसाले में होता है ना, इसमें इसलिए डालने का टेस्ट अच्छा आता है। योगर्ट कब डाल दें? योगर्ट भी अभी थोड़ी देर में थोड़ा सा मसाला भून के फिर साथ डालती हूँ। हर एक का बनाने का अलग अलग तरीका होता है। ये वैसे ये तरीका तो अच्छा है, मज़ा तो बड़ा आता है बिरयानी खाने का, पता चलता है बिरयानी खा रहे हैं। चावल कौन से हैं? जी बासमती पूनम, ये पूनम मैडम के चावल हैं जी। ये बहुत अच्छे चावल है, बहुत अच्छे बनते हैं, बहुत अच्छे खिलते हैं ये वाले चावल। देखिए चावल भी, और मेरा ख्याल उससे सस्ते पास दूसरे वाले से करना चाहिए। हाँ 2 किलो की बना जी, वेट कर लेते हैं। चलो ठीक है।